بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the Beneficent. نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فقد قال الله عز وجل في محكم كتابه إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم وقال النبي صلى الله عليه وسلم السنة 12 شهرا ثلاثة متواليات ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورضب المجر الذي بين جماد وشعبان أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إنا نسألك الإخلاص لك والتوفيق من عندك يا الله اللهم آمين بزرگان محترم خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن مجید پارہ نمبر 10 سورۃ توبہ کی آیت نمبر 36 میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی حاضرین کرام ماہ رجب یا رجب کا مہینہ جب شروع ہوتا ہے تو ہمارے یہاں ہمارے سماج کے اندر معاشرے کے اندر بہت ساری چیزیں نئی نئی بدعات اور خرافات کے نام سے جانے جاتے ہیں لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ اسلامی شریعت میں اس کی ایک فضیلت ہے اسلامی شریعت کتاب اللہ اور سنت رسول کے اندر صرف اس کی ایک فضیلت آئی ہے وہ یہ ہے کہ یہ حرمت والے مہینوں میں سے ہے جن کو اللہ رب العالمین نے چار مہینوں کو حرمت اور تقدس والا بنایا ہے محترم مہینہ بنایا اس میں سے ایک اس کی ایک فضیلت ہے بقیہ جتنی بھی فضائل جتنے بھی چیزیں بتلائی جاتی ہیں عبادات کی جاتی ہیں ثواب کے نام پر محبت کے نام پر عقیدت کے نام پر عمل کے نام پر کی جاتی ہیں ساری کی ساری چیزیں کتاب اللہ اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دور دور کبھی واسطہ نہیں اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہر فی کتاب اللہ کی یقین اللہ رب العالمین کے پاس مہینوں کی تعداد 12 ہے یہ کب سے جب سے اللہ رب العالمین نے آسمان و زمین کو پیدا فرمایا اور پھر کہا اس میں سے چار حرمت والے مہینے ہیں حرمت جن کو اللہ رب العالمین نے محترم قرار دیا ہو جن کو اللہ رب العالمین نے معزز قرار دیا ہو اور اللہ رب العالمین نے آگے فرمایا منہا اربعۃ حرم ذلک الدین القیم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو چار حرمت والے مہینے ہیں ایک حدیث صحیح بخاری شریف کی حدیث ہے حضرت ابو بکرہ رضی اللہ تعالیٰ اس حدیث کے راوی فرماتے ہیں السنۃ 12 شہرا کہ سال 12 مہینوں کا ہوتا ہے اس میں سے چار مہینے حرمت والے ہیں ادب والے ہیں جن کو اللہ رب العالمین نے حرمت والا قرار دیا ہے تین مہینے جو ہیں وہ پے در پے ہیں ایک کے بعد ایک اور اس کے بعد ایک مہینہ بیچ میں آتا ہے تین پے در پے جو ہیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ذو القعدہ ذو الحجہ والمحرم اور رجب کا جو مہینہ ہے وہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ رجب المضر اس مہینے کی نسبت ہی مضر قبیلے کی طرف کی گئی ہے اللہ رب العالمین نے آگے فرمایا کہا کہ فلا تظلموا فیہن انفسکم کہ تم
اپنے جانوں پر اپنے نفسوں پر ظلم نہ کرو۔ محترم حاضرین، ظلم اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں اسلامی شریعت کے اندر سال کے 12 مہینوں میں حرام ہے، لیکن یہاں پر قرآن کریم کے اندر اور اس آیت کے بعد منہا اربعۃ الحرم یہ کہا گیا کہ تم حرمت والے مہینے کے بعد کہا گیا اپنی نفسوں پر جانوں پر ظلم نہ کرو۔ مفسرین نے اس آیت کی تفسیر میں لکھا کہ اللہ رب العالمین نے کا یہاں کہنا کیا معنی رکھتا ہے۔ امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے امام قتادہ اور اسی طریقے سے بعض مفسرین کے اقوال نقل فرمائے، حضرت عبداللہ ابن عباس کا قول نقل فرمایا اور کہا کہ اللہ رب العالمین کے کہنے کا یہ مطلب ہے، اللہ رب العالمین کا کہنے کا یہ قصد اور ارادہ ہے کہ اللہ فرما رہے ہیں کہ اس مہینے کے اندر انسان گناہوں کا زیادہ ارتکاب نہ بلکہ بالکل نہ کرے۔ یہ حرمت والے جو ادب والے مہینے ہیں، ان کے اندر ایک انسان کو گناہوں سے، معصیت سے، نافرمانیوں سے بچنا چاہیے۔ دوسری تفسیر یہ بیان کی گئی ہے، بعض مفسرین نے ذکر کیا ہے کہ اگر کوئی اسلامی ممالک یا اسلامی ملک ہو تو اس ملک والوں کو چاہیے کہ اس مہینے کے اندر لڑائی کی ابتدا نہ کریں، لڑائی کی شروعات نہ کریں، پہل نہ کریں۔ زمانے جاہلیت کے اندر اس مہینے کا اتنا احترام کیا جاتا تھا، اس کے تقدس کا خیال رکھا جاتا تھا کہ جب یہ مہینہ آتا تھا تو کفار مکہ، مشرکین مکہ بھی اس مہینے کے اندر لڑائی، جھگڑے اور قتال، جنگ و جدال کو بند کر دیا کرتے تھے، اتنا احترام کرتے تھے اس مہینے کا۔ یہ مہینہ آیا، اس مہینے کے اندر اپنے لڑائی جھگڑے کو بند کر دیا کرتے تھے، یہ اتنا خیال لگ۔ لیکن جب اسلام آیا، دین اسلام جب آیا تو دین اسلام نے بھی، اسلامی شریعت نے بھی اس کے تقدس کو باقی رکھا، اس کی حرمت کو باقی رکھا۔ لیکن ورجب المدر جو کہا گیا ہے کہ مدر قبیلے کے لوگ یا کفار مکہ، مشرکین مکہ، یہ لوگ جو تھے اس مہینے کا نہایت حد درجہ بلکہ غلو کی حد تک یہ اس کا احترام کرتے تھے، اور اس مہینے کے اندر یہ لوگ بالخصوص خاص ایک جانور کو ذبح کرتے تھے جس کو وہ غالباً عتیرہ کا نام دیتے تھے، اس جانور کو بالخصوص اس مہینے کے اندر وہ ذبح کرتے تھے۔ جب اسلام آیا، اسلامی شریعت آئی تو اسلامی شریعت نے ان تمام چیزوں کو حرام قرار دیا جو لوگ یہ کرتے تھے، کفار مکہ، مشرکین مکہ، جو کام و کرجے اور رسم و رواج کی چیزیں کرتے، ان کو تمام چیزوں کو حرام قرار دیا۔ لیکن اسلامی شریعت نے کہا اس کی تقدس کو، اس کی حرمت کو برقرار رکھا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیث کے اندر ارشاد فرمایا کہ لا فرع ولا عتیرہ، کہ اسلام کے اندر یا اسلامی شریعت کے اندر، ہماری اس دین کے اندر نہ کوئی فرع ہے نہ کوئی عتیرہ۔ فرع کس جانور کو کہتے ہیں؟ فرع اس جانور کو کہتے ہیں کہ جو جانور اونٹ، گائے اور بکری کے اس بچے کو، اس پہلے بچے کو کہتے ہیں جو ولادت، پیدائش کے بعد اس کو وہ لوگ خاص طور پر ان اپنے بتوں کے لیے یا ان کے اپنے اس اپنے بتوں کے لیے ذبح کرتے تھے۔ فرا اس اونٹ، گائے اور بکری کے اس پہلے بچے کو کہتے ہیں جو خاص کرتے تھے کہ پہلا بچہ ہوگا تو ہم اس کو ذبح کریں گے، اسی کو فرا کہتے ہیں۔ عتیرہ اس جانور کو کہتے ہیں جو زمانے جاہلیت کے لوگ اس مہینے کے اندر خاص، یہ جب مہینہ آتا تھا تو اس مہینے کے اندر وہ جانور کو ذبح، اس کو عتیرہ کہتے ہیں۔ اسلام نے فرمایا لا فرع ولا عتیرہ، اور اسلام نے ان تمام چیزوں کو حرام قرار دیا۔ اسی طریقے سے اس مہینے کے اندر اگر آپ دیکھیں تو آپ بہت ساری بدعات اور خرافات، رسم و رواج کی باتیں، کتنے مسائل، اتنی ساری چیزیں ہماری سوسائٹی کے اندر، سماج کے اندر پائی جاتی ہیں۔ ہر ہفتے کوئی نہ کوئی بدعت کی جاتی ہے، چاہے وہ فاتحہ کے نام پر ہو، چاہے وہ کسی نام پر پہ ہو، کوئی نہ کوئی بدعت کی جاتی ہے۔ لیکن جب بالخصوص یہ رجب کا مہینہ آتا ہے تو اس مہینے کے اندر لوگ بڑے اہتمام کے ساتھ جانور ذبح کرتے ہیں، کچھ لوگ عمرہ کرنے جاتے ہیں، کچھ لوگ نمازیں پڑھتے ہیں، بالخصوص مغرب اور عشاء کے اندر۔ ابھی انشاءاللہ اس کا تذکرہ آئے گا، جو نمازیں ادا کرتے ہیں۔ اور ایک ساتھی ہمارے تھے، انہوں نے باقاعدہ بتلایا کہ ہم یہ عبادت کرتے ہیں، اور روزہ بھی تھے باقاعدہ۔ اور جو لوگ روزہ رکھتے ہیں تقریباً 15 دنوں کا روزہ رکھتے ہیں، ایک دن نہیں 15 دنوں کا، جو دن اتنے دن کا روزہ رکھے گا، جو شخص اتنے دن کا روزہ رکھے گا اس کے یہ گناہ معاف ہو جائیں گے، اس کے یہ گناہ معاف ہو جائیں گے، بہت ساری فضیلتیں بیان فرماتے ہیں جنہیں
کتاب و سنت سے، قرآن اور حدیث سے، سلف صالحین کے طریقے سے کوئی ذرہ برابر بھی کوئی چیز میچ نہیں کرتی ہے، ذرہ برابر بھی کوئی واسطہ نہیں ہے۔ آج اگر آپ دیکھیں تو ہمارے یہاں لوگ اس مہینے کے اندر بالخصوص جانور قربان کرتے ہیں، جانور قربان کرتے ہیں۔ قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا گیا، اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وما اہل لغیر اللہ، وہ جانور جو اللہ کے علاوہ کسی دوسرے کے نام پر قربان کیا جائے، کسی دوسرے مکان اور جگہ پر قربانی دی جائے، کسی کی رضا کے لیے، کسی کی خوشنودی کے لیے، کسی نے نظر مانی میں فلاں جگہ قربانی کروں گا، اب وہ اسی مہینے میں، اسی مہینے کے اندر، اسی ہفتے کے اندر وہ جانور کی قربانی دے رہا ہے، اپنی نظر پوری کر رہا ہے، اور نہ جانے کیا کیا پکوان پکواتا ہے۔ قرآن مجید نے فرمایا وما الا لغیر اللہ، وہ جانور جو اللہ کے علاوہ کسی دوسرے کے نام پر قربانی کی جائے، اللہ نے فرمایا وہ جانور حرام ہے، وہ جانور حلال نہیں ہے، وہ جانور جائز نہیں ہے، اس سے اعتراض کرنا چاہیے۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ اگر ہم دعوت کھا لیے تو کیا غلط ہو گیا، ہم دعوت میں چلے گئے اسی لیے دعوت پکائے تھے اسی مہینے کے اندر یا اسی ہفتے کے اندر، کیا غلط ہو گیا؟ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا فَكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ ان کنتم بِآیَاتِهِ مُؤْمِنِينَ، ان تمام چیزوں کو کھاؤ جن چیزوں یا جن جانوروں کے اوپر اللہ کا نام لیا گیا ہو۔ جب وہ ذبح کرتے ہیں تو ان چیزوں پر وہ گرچہ اللہ کا نام لیتے ہیں لیکن ان کا مقصد، ان کا ٹارگیٹ، ان کا ہدف جو ہوتا ہے وہ غیر اللہ کا ہوتا ہے، غیر اللہ کو خوش کرنا ہوتا ہے۔ ہمارے یہاں اگر آپ دیکھیں تو کچھ لوگ اس مہینے میں جو جانور قربانی کرتے ہیں، کوئی کچھ نہیں پاتا ہے تو کیا کہتے ہیں کہ مرغا ہی قربانی کرتا ہے۔ ہمارے صاحب ساتھی ہیں اسی مہینے میں، وہ بول رہے تھے حافظ صاحب ہم نے تو ایک مرغا قربانی کر دیا، بہت دنوں سے پالا ہوا تھا اور جب یہ مہینہ آیا تو کیا صحیح؟ تو ہم نے کہا کیوں، کیوں کس لیے آپ نے قربانی کی؟ کہا کہ فلاں کے لیے۔ ہم نے کہا کسی بھی طرح صورت یہ جائز نہیں، آپ اس مہینے کے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس مہینے کی کوئی خاص فضیلت نہیں آئی کہ آپ اس مہینے کے اندر کوئی خاص نظر و نیاز پوری کریں، قربانی کریں، یہ عمل کریں، وہ عمل، کوئی فضیلت نہیں آئی۔ میں آپ کو ایک حدیث بتلاؤں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی غالباً سنن ابو داؤد کی حدیث ہے، علامہ البانی نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے، راوی حدیث حضرت ثابت بن زہاک رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور اس نے آ کر کے سوال کیا انی اریدو ان حرا ابلا ببوانا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں ایک جانور قربان کرنے کی میں نے نظر مانی ہے، قربانی کرنے کی، ذبح کرنے کی نیت کی ہے یا نظر مانی ہے، کس جگہ؟ بوانا ایک جگہ ہے، کسی مقام یا کسی جگہ کا نام ہے، اس جگہ پہ میں قربانی کرنا چاہتا ہوں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو اجازت دے دی، یہ کہہ دیا کہ جاؤ قربانی کر لو، جاؤ نظر پوری کر لو؟ نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابی رسول سے سوال کیا هل كان فيها وثن من اوثان الجاهليه يعبد، صحابی رسول سے سوال کیا پہلے کہ کیا اس جگہ جس جگہ آپ نظر پوری کرنے کے لیے قربان کرنے جا رہے ہو، جانور ذبح کرنے جا رہے ہو، کیا اس جگہ پر، اس مکان پر عرس منانے والے یا اسی طریقے سے کفار کوئی میلہ ٹھیلا، کوئی عرس مناتے تھے؟ کیا ان کے معبودوں کی پوجا کی جاتی تھی، عبادت کی جاتی تھی؟ اس صحابی رسول نے معلومات کیا، دریافت کیا، پتا چلا کہ نہیں کی جاتی تھی۔ اس کے بعد اللہ کے نبی نے پھر سوال کیا هل كان فيها عيد من اعيادهم، صحابی رسول یہ بتلائیے کہ اس جگہ پر جس جگہ تم اپنی نظر پوری کرنے جا رہے ہو، کیا اس جگہ پر، اس مکان پر، کیا کافر لوگ، مشرک لوگ اپنا کوئی عید، اپنا کوئی تہوار مناتے تھے؟ اللہ کے نبی نے فوراً اجازت نہیں دی، اللہ کے نبی نے اجازت فوراً نہیں دی، پہلے کہا معلومات کرو کیا وہاں کوئی کفار، مشرکین یا کسی طرح کے لوگ اپنی کوئی نظر پوری کرتے ہیں، خاص کر رکھ کر رکھے ہیں؟ صحابی رسول نے دریافت کیا، معلومات کیا، تلاش کیا، پتہ چلا کہ وہاں کوئی تہوار یا کوئی میلہ ٹھیلا یا کوئی بتوں کی عبادت نہیں کی جاتی تھی۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اوفی بنظرک، تم اپنی نظر کو پوری کرو، اپنی نظر اب پوری کر سکتے ہو۔ معلوم کیا ہو میرے بھائیوں؟ معلوم یہ ہوا کہ جس مکان، جس جگہ پر یا جس جگہ کرنے کا ارادہ رکھتے ہوں، اگر اس جگہ پر جس طرح سے لوگ سوال کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم نے فلاں جگہ تو اتنے لوگ کھانا کھا رہے ہیں، وہاں کا کبھی کھانا ہی ختم نہیں ہوتا، وہ جو دیگچی یا ہانڈی چڑھی ہے کہتے ہیں کھانا ہی ختم نہیں ہوتا ہے، کبھی اتنی برکت ہوتی ہے شیخ،
इतनी बरकत होती है हाफिज साहब, कभी चूल्हा ही नहीं बंद होता है, इतनी इतने खाने खिलाए जाते हैं। तो वहाँ गरीब लोग, जो फ़कीर लोग, जो मोहताज लोग खाते हैं, क्या ये खाना गलत है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस, आपका ये फरमान हमेशा अपने जहन में रखना चाहिए कि आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिस जगह अल्लाह के अलावा गैरुल्लाह के नाम पर कोई भी कुर्बानी, कोई भी नजर मानी जाती हो, किसी जानवर को कुर्बान किया जाता हो, आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐसे मकान, ऐसी जगह, गर्चे दुनिया वाले या दुनिया के लोग, माशरे, समाज और सोसाइटी लोग वहाँ पर बहुत ज़्यादा इकट्ठा होते हों, बहुत भीड़ जमता हो, पूरी दुनिया में उसका शोहरत हो, मशहूर हो कि यहाँ पर बहुत सारे लोग आते हैं, मुरादें पाते हैं, ये करते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं, अल्लाह के नाम की नज़र पूरी करनी सिर्फ जायज़ है। और कोई ऐसी नज़र जिस पर इब्ने आदम इस्तेआत नहीं रखता है, अपने इस ताकत से बढ़कर किसी चीज़ की नज़र मान लिया, मैं मक्के में कुर्बानी करूँगा, अब बेचारा वहाँ वो कर नहीं सकता है, वहाँ पर वो कोई कर नहीं सकता है, उसकी इस्तेआत के बाहर है, बेचारा यहाँ है कि नहीं है, यहाँ से बाहर है, अब वो मक्का कैसे आएगा, कैसे कुर्बानी करेगा? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कहा कि और वो नज़र जिस पर इब्ने आदम का इख्तियार ना हो, इस्तेआत ना, उसकी ताकत कुव्वत से बाहर हो, ऐसी नज़र भी जायज़ नहीं है। जो नज़र पूरी करना चाहता उसकी इस्तेआत, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किसी इंसान को किसी ऐसी चीज़ का मुकल्लफ नहीं बनाया है जो उसकी ताकत में ना हो, उसके ताकत के ऊपर अल्लाह ने फरमाया ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, उतनी ही आपको, उतना ही मुकल्लफ किया गया, उतनी परेशानी या उतनी चीज़ों का मुकल्लफ बनाया गया जितनी आपके अंदर इस्तेआत है। लिहाजा मेरे भाइयों, मालूम यह हुआ कि किसी ऐसी जगह पर, किसी ऐसे मकान पर, या किसी महीने के अंदर, किसी दिन के अंदर, किसी हफ्ते के अंदर, खमीस के अंदर, जुमा के दिन लोग खास तौर पर कुर्बानी करते हैं, या इस महीने के अंदर कुर्बानी करते हैं, या जानवर ज़बह करते हैं, आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अगर किसी खास चीज़ का हदफ है, टारगेट है कि इस महीने के अंदर फलां के लिए हम कुर्बानी कर रहे हैं, तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये कुर्बानी करना जायज़ नहीं है। इसी तरीके से मेरे भाइयों, कुरान आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया फला तज़लिमू फीहिन अनफुसकुम, कि तुम अपने नाफ जानों पर जुल्म ना करो, बिलखसूस ये कहना अल्लाह रब्बुल आलमीन का कि अपने जान नफ्स के ऊपर जुल्म ना करो, जैसा कि मैंने जिक्र मुफस्सिरीन के अक़वाल जिक्र फरमाए, आखिर में कहा गया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन दीगर महीनों के मुकाबले में इस महीने के अंदर गुनाह कई गुना बढ़ जाता है। और इमाम क़तादा रहमतुल्लाह अलैह ने जिक्र किया, कहा कि नेकी का अजर व सवाब भी बढ़ा दिया जाता है, नेकी का अजर व सवाब भी बढ़ा दिया जाता है। इसलिए गुनाह, मासियत और नाफरमानी से इंसान को परहेज करना चाहिए। इसी तरीके से मेरे भाइयों, आप जानते हैं इस महीने के अंदर जो बिदात, खुराफात इख्तियार की जाती हैं, हमें इस महीने की मुकद्दस, उसके हुरमत का लिहाज रखना, जो शरीयत में एक फजीलत आई है कि ये महीना हुरमत वाले महीनों में से एक है, उसका अदब, उसका एहतराम, उसके अंदर नेकी में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना, ये अपनी जगह पर, अपनी जगह मुसल्लम है। उसके अलावा इबादत के लिए, नमाज के लिए, अस्कार के लिए, या किसी जानवर को कुर्बानी करने के, इस्लाम में मेरे भाइयों कोई वजाहत नहीं आई। आप अलैहिस्सलाम अपने हर खुतबे के बाद इरशाद फरमाते थे फ़इन्ना खैरल हदीथ किताबुल्लाह, सबसे बेहतरीन बात, सबसे अच्छी बात अल्लाह की बात है, और सबसे बदतरीन चीज़, सबसे घटिया चीज़, सबसे गिरी हुई चीज़ इस्लाम के अंदर अगर कोई है तो क्या है? बिदअत है, और बिदअत गुमराही है, और गुमराही इंसान को जहन्नम तक ले जाने वाली है। इसी तरीके से मेरे भाइयों, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की एक हदीस, वो फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मन अमिला अमलन लैसा अलैही अमरुना फहु रद्द, फरमाया कि वो काम जो किया जा रहा हो, जो माशरे के अंदर मुसलमान करते हों, आवाम करती हो, मुस्लिम सोसाइटी समाज में किया जाता हो, और उसके करने पर किताब, कुरान और अहादीस के अंदर कोई वजाहत ना हो, कोई गाइडलाइन मौजूद ना हो, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ऐसा अमल करने वाले लोग, समाज के लोग, माशरे के लोग, उस पर कोई हुक्म नाजिल नहीं है कुरान के अंदर, उलमा बताते ना हो, उलमा रहनुमाई ना करते हो कि ये अमल सही है कि नहीं, वैसे किए जा रहे हैं, आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया उसका ये काम, उसका ये अमल उसके मुँह पर मार दिया जाएगा।
گرچہ اس کام کو کرنے کے لیے اس نے کتنی محنت کی ہو, کتنی تگو دوگی ہو, کتنے پریشان ہوا ہو, کتنا پیسہ خرچہ کیا ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ چیز بدعت ہے اور یہ بدعت اس کے منہ پر مار دی جائے گی, کوئی ثواب کوئی اجر اس کو نہیں ملے گا. اسی طریقے سے میرے بھائیوں, اس مہینے کے اندر جو ہمارے سماج کے اندر جو بدعات خرافات کی جاتی ہیں ان میں سے ایک بدعت یہ ہے جو صلاۃ الالفیہ, صلاۃ الرغائب جو نام سے یاد کی جاتی ہے, جو ہمارے سماج میں رواج پا چکی ہے, جو لوگوں کے اندر کرتے ہیں, صلاۃ الرغبتوں والی نماز کہتے ہیں, رغبتوں والی نماز, اور یہ کثرت کے ساتھ پڑھی جاتی ہے. لوگوں نے یہاں پر بھی کیا, بہت سارے لوگوں نے سوالات پوچھے کہ ایسا پڑھا کیسا پڑھا جاتا ہے, ایسا کیا جاتا ہے, کہتے ہیں رغبتوں والی نماز, یہ کیسی نماز ہے؟ وہ کہتے ہیں جو ایک ضعیف حدیث موضوع اور من گھڑت حدیث جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف گڑھی جاتی منسوب کی جاتی ہے, کہتے ہیں کہ رجب کے مہینے میں پہلے ہفتے میں, پہلے ہفتے کے اندر خمیس کے دن دن کا روزہ رکھے, دن کا روزہ رکھے, اور دن کا روزہ رکھنے کے بعد میں مغرب اور عشاء کے درمیان نماز پڑھے. کتنی رکعت؟ 12 رکعت نماز پڑھے, 12 رکعت نماز پڑھے. ہر رکعت کے اندر سورہ فاتحہ کے بعد 3 مرتبہ سورہ قدر کی تلاوت کرے اور 12 مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت کرے. 12 مرتبہ یاد کریں, مغرب سے عشاء کا ٹائم بھی یاد رکھے کتنا رہتا ہے, 12 رکعت نماز پڑھنی ہے اور کتنی کتنی قرات کرنی ہے, کتنی لمبی کرنی, یاد رکھیں. سورہ قدر کو 3 مرتبہ پڑھیں اور اس کے بعد میں سورہ اخلاص 12 مرتبہ پڑھیں, پھر رکوع میں جائیں اور رکوع میں یہ دعا سبحان القدوس رب الملائکۃ والروح کتنی مرتبہ پڑھیں؟ 70 مرتبہ پڑھیں, یاد رکھیں 70 مرتبہ پڑھیں. اور پھر اس کے بعد کہتے ہیں جو آپ کے طرف منسوب کی گئی, کہتے ہیں کہ سجدے میں جائے اور سجدے میں جا کر کے یہ دعا ایک دعا پڑھے اور وہ دعا ہے رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم انك انت العزیز الاعظم. یہ دعا یا کوئی دوسری دعا بتلائی گئی ہے, یہ دعا کتنے مرتبہ, یہ دعا بھی 70 مرتبہ پڑھے. اور ایک سجدے سے اٹھنے کے بعد میں ایک خاص دعا بتلائی گئی ہے, ایک اور دعا ہے, اس دعا کا ورد کرے. اور دعا پڑھنے کے بعد میں پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود پڑھے, درود بھی خاص, عام درود نہیں, خاص جو بنائی گئی میڈ ان انڈیا, میڈ ان چائنا نہیں, میڈ ان انڈیا دعا, وہ دعا پڑھے. کون سی؟ اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ, یہ درود پڑھے میرے اوپر. پھر اس کے بعد جو بھی مانگنا چاہے مانگے, اس کی ہر حاجت, اس کی ہر ضرورت, اس کی ہر ایک خواہش اللہ تعالیٰ پوری کر دے گا. اگر آپ کاؤنٹ کریں, خیال کریں کہ مغرب و عشاء کے درمیان کتنا ٹائم ہوتا ہے, ایک انسان, ایک نمازی بیچارہ دن میں روزہ رکھے, 12 رکعت نماز پڑھنی ہے, 13 مرتبہ, 70 مرتبہ, 70 مرتبہ, 70 مرتبہ, پھر 70 مرتبہ درود پڑھے, کتنا ٹائم بچے گا, کتنا ٹائم بچے گا. اور اس کے بعد حدیث جو پیش کی جاتی ہے, کہتے ہیں وہ حدیث اس طرح سے, رجب شہر اللہ و شعبان شہری و رمضان شہر امتی, کی رجب یہ اللہ کا مہینہ ہے اور شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان میری امت کا مہینہ ہے. یہ حدیث ذکر کرنے کے بعد علامہ ابن الجوزی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا, اس کو الموضوعات کے اندر ذکر فرمایا ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ میں نے کتب حدیث کے اندر بہت کوشش کی, بہت تلاش کیا, لیکن تلاش بسیار کے باوجود مجھے اس طرح کی کوئی حدیث کتب حدیث کے اندر موجود نہیں ملی, کوئی حدیث ہے ہی نہیں اس نام کی. کون؟ علامہ ابن الجوزی رحمۃ اللہ علیہ, حدیث کے بڑے عالم, وہ فرماتے ہیں مجھے اس طرح کی حدیث ہی نہیں ملی. اس کے بعد امام زہبی رحمۃ اللہ علیہ, سیر و عالم النبلاء کے مؤلف, وہ فرماتے ہیں امام زہبی کے قول کو نقل کرتے ہوئے کہتے ہیں بل لعلہم لم یخلقوا رجالا. کون کہتے ہیں؟ امام زہبی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, کہتے ہیں کہ بلکہ شاید اس طرح نام کا آدمی, اس طرح کا روایت کرنے والا آدمی شاید پیدا ہی نہیں ہوا ہے. جو لوگ عمل کر رہے ہیں, نماز پڑھ رہے ہیں, محنت کر رہے ہیں, اس کے باوجود پتہ چل رہا ہے رزلٹ کیا رہا ہے میرے بھائیو, زیرو. تو میرے بھائیو, کسی بھی عمل کرنے کے لیے, کسی بھی نماز پڑھنے کے لیے, کسی بھی دعا کو کرنے کے لیے, کسی بھی درود کو پڑھنے کے لیے, سب سے پہلے ضروری ہے کہ ہم اپنے علماء سے رجوع کریں. اگر ہمیں علم نہیں ہے, ہم مانتے ہیں علماء نادان ہوتی ہے,
जाहिल होती है, लेकिन इतनी नादान नहीं होती आवाम कि अपने उलमा से सवाल ना कर सके, पढ़ नहीं सकते हैं आप सुन नहीं सकते हैं, आपके पास टाइम नहीं है, तो आप लोगों से सवाल करें। अगर आपको बतलाया जाए ये काम करना है तो पहले सवाल करें कि इसका प्रूफ क्या है, इसका सबूत क्या है, कहाँ बयान किया जाता है। हम अपने उलमा से रابطہ करें। इसलिए कारदार उलमा से हमेशा हमेशा अपनी ज़िंदगी के अंदर रابطہ रखना चाहिए। जो सही आलिम दीन है उनसे रابطہ रख। कुरान में कहा गया फसअलू अला ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून। मेरे भाइयों, कुरान में एक फरमाया गया कि तुम अहले ज़िक्र अहले इल्म से सवाल करो अगर तुम्हारे पास इल्म ही तुम नहीं जानते हो। अल्लाह ने कुरान में हुक्म दिया है। इसी तरीके से मेरे भाइयों, हम जिस दीन और जिस मजहब पर अमल करते हैं, हम जिस कलमे को पढ़ते हैं, उस कलमे के अंदर आप गौर करें। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, हम पहला कलमा जो अदा करते हैं क्या कहते हैं? मैं इस बात की गवाही देता हूँ कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद बरहक नहीं। मैं इस बात की गवाही देता हूँ कि अल्लाह के अलावा जिन चीज़ों की इबादत की जाती ही मैं उससे बेजार हूँ, मैं उससे बेजारी का ऐलान करता हूँ। हम गवाही देते हैं पहले, हम किन किन की इबादत करते हैं, हम किन किन के सामने झुकते हैं, हम किन किन के सामने सवाली बनकर खड़े रहते हैं और मांगते रहते हैं। दूसरा कलमा जब कहते हैं वह अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, इस बात की मैं गवाही दे रहा हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके रसूल हैं। हमें ये कलमा ये सिखलाता है कि हमें जो अल्लाह की इबादत करनी है वह इबादत अपने नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े के मुताबिक करनी है। हम जब कलमा हमने पढ़ लिया कि हमें इबादत अल्लाह की करनी है, नहीं है कोई माबूद बरहक मगर अल्लाह का, हमने गवाही दे दी इबादत के लायक सिर्फ अल्लाह है। अब इबादत कैसी करनी है तो ये कलमा ही हमको बतलाता है वअशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह। हम गवाही देते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। जैसे वो तरीक़ा बतलाएंगे, जैसे हुक्म देंगे, जैसे करने को कहेंगे हम वैसे करेंगे, उसी तरीके उनकी इत्तबा और उनकी पैरवी में करेंगे। गोया हमें, मैं एक लफ्ज़ में बात कहूँ तो हम कलमे के अंदर इस बात की गवाही देते हैं जहाँ अल्लाह रब्बुल आलमीन की वहदानियत तौहीद का इकरार करते हैं, दूसरे जुमले में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा उनकी पैरवी और उनकी इताअत का दम भरते हैं। साथ ही साथ हम इस बात की गवाही देते हैं हम इताअत करेंगे तो सिर्फ अल्लाह के नबी की इताअत करेंगे, इत्तबा करेंगे तो नबी की करेंगे, नबी के अलावा किसी की नहीं करेंगे। इसी तरीके से मेरे भाइयों, इस महीने के अंदर जो दूसरी बिदात और खुराफात पाई जाती है वो है सलातुल अल्फिया, हज़ारी नमाज। हज़ारी नमाज भी पढ़ी जाती है, वो नमाज हज़ारी नमाज लोग कैसे पढ़ लेते हैं वल्लाहु आलम बिस्सवाब, कैसे अदा की जाती है, उसकी नौईयत क्या होती है, इसके बारे में मुहद्दिसीन के अक़वाल अगर आप पढ़ें आप देखें तो आपको पता चलेगा। अल्लामा इब्ने जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह और दूसरे उलमा ने लिखा है इसके बारे में कि इस तरह की कोई हदीस कुतुब के अंदर मौजूद नहीं है, इस तरह की कोई हदीस, बल्कि ये ज़ईफ़ और बेबुनियाद बात है। जो हज़ारी नमाज बताई जाती है इस तरह की कोई नमाज कुरान और हदीस के अंदर नहीं है। और इसी तरीके से आप जानते हैं अल्लामा इब्ने रजब हम्बली रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है इसके बारे में कि जो लोग नमाज हज़ारी नमाज या इसी तरीके से मगरिब और इशा के दरमियान जो नमाज पढ़ते हैं, अल्लामा इब्ने रजब रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि उस हदीस के बारे में कहा ला असला लहू, इसकी कोई असल ही नहीं है, हदीस की किताबों में कहीं भी नहीं है। मैंने तलाश किया, कोशिश की, लेकिन मुझे ऐसी कोई हदीस नहीं मिली। इसी तरीके से इमाम शौकानी रहमतुल्लाह अलैह ने इस हदीस के बारे में लिखा है जो रजब के महीने के अंदर जो इबादत, जो मेहनत, जो दुआएं करते हैं उनके बारे में मैं कहता हूँ, अल्लामा शौकानी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कद इत्तफ़क़ल हुफ़्फ़ाज़ अला अन्नहा मौदूआ, तमाम के तमाम हुफ़्फ़ाज़ हदीस, जिन लोगों ने हदीसों को, उलमा मुहद्दिसीन जिन लोगों ने हदीसों को लिखा है, जमा किया है, बड़े बड़े उलमा ने, उन तमाम का इस बात पर इत्तेफाक है कि ये हदीस, इस तरह की इबादत की अहादीस जो रजब में बयान की जाती है 100% बिल्कुलिया तौर पर मौजू है, ज़ईफ़ है, इसकी कोई हकीकत नहीं, कोई एक हदीस नहीं। मेरे भाइयों, हमारे मुल्कों के अंदर मनाया जाता हो, हमारे मुल्कों के अंदर किया जाता, पूरे बर्रे सगीर में किया जाता हो, बहुत सारे लोग इकट्ठा होते हों, कहते हैं इसमें तो पढ़े लिखे लोग भी रहते हैं, तो किसी के करने से, किसी आलिम के करने से, मेरे करने से इस्लाम के अंदर कोई चीज़ हलाल नहीं होती है, मेरे करने से कोई चीज़ हराम नहीं होती है। हराम और हलाल का हक अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास है, अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा किसी के पास ये हक नहीं है। इसी तरीके से मेरे भाइयों, रजब के महीने में मखसूस रोज़े रखे जाते हैं। रजब की बिदात में से एक बिदात ये है कि रजब के महीने के अंदर
खुसूसी रोज़ा रखा जाता है, बेचारे सुबह से शाम तक भूखे रहते हैं, और पता चले उसका रिजल्ट, उसका नतीजा, उसका मुआवजा, उसका अज्र, उसका सवाब क्या मिले? जीरो, कुछ नहीं है, उसका फायदा कुछ ना मिले, ऐसे भूखे प्यासे रहते हैं। कहते हैं कि इस महीने के अंदर बिलखसूस रोज़ा रखते हैं, हालांकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस महीने के रोज़े के बारे में कुछ भी सही हदीस से साबित नहीं है। अल्लामा इब्न जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने एक इमाम अस्साजी अल-हाफिज का कौल नकल किया है कि इमाम अब्दुल्ला अंसारी रहमतुल्लाह अलैह इस महीने के अंदर, इमाम अब्दुल्ला अंसारी गालिबन कूफा या इराक के बहुत बड़े आलिम दीन थे और मुहद्दिस भी थे, उनके बारे में लिखा है कि वो कभी भी रजब का रोज़ा नहीं रखते थे, कभी भी रजब का रोज़ा नहीं रखते थे, और वो ख़ुद इस महीने के अंदर रोज़ा रखने से मना करते थे। मुहद्दिसीन की बात है, उलमा की बात है, जो लोग जिनके पास इल्म है वो लोग कह रहे हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस महीने में कोई सही हदीस साबित नहीं है। और वो आगे फरमाते हैं, मा सहा फी फ़ज़्ल रजब व फी सियामही अन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शयून, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस महीने के अंदर या इस महीने के ताल्लुक से कोई ख़ास फजीलत वारिद नहीं हुई। और इससे आगे बढ़ें, इससे आगे बढ़कर हाफिज इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह, जो फन हदीस के अंदर बड़े बहुत बड़े आलिम दीन, हदीस की किताब बुलूगुल मराम आप जानते होंगे, वो भी उनकी है, हाफिज इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह अस्कलानी, वो लिखते हैं, कहते हैं, लम यरिद फी फ़ज़्ल शहर रजब वला फी सियामी शैन मिनहु मुअय्यन वला फी क़ियाम लैलत मख़सूसा फी हदीथ सहीह यस्लुहु लिलहुज्जा। क्या कहते हैं? कहते हैं कि कोई ऐसी बात, कोई ऐसी अहदीस रजब की फजीलत के लिए, रजब के अयाम या आमाल की फजीलत के लिए, कहते हैं कोई ना रोज़े के ताल्लुक से, ना नमाज के ताल्लुक से, और ना इसी तरह कोई ख़ास दिन की इबादत के लिए कोई फजीलत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आई नहीं। और फिर आगे कहते हैं कि कोई एक हदीस नहीं आई है जिससे हुज्जत और दलील पकड़ी जाती हो कि रजब के महीने के अंदर या फला दिन के अंदर, फला रात के अंदर इबादत करना बहुत सवाब का काम है, बहुत सवाब का काम है। मेरे भाइयों, आप जानते हैं कि दीन इस्लाम के अंदर कोई भी अमल, वो अमल किया जाता हो जिस पर नबी की मुहर ना लगी हो, नबी का स्टाम्प ना लगा हो, वो इबादत मुंह पर मार दी जाती है। आप जानते हैं कि आप अलैहिस्सलाम के पास तीन अशखास, जो मशहूर वाकया है, गालिबन सही बुखारी की हदीस है, हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हदीस के रावी फरमाते हैं कि तीन अशखास नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, उनके घर में आए, सलातो राहतिन जा बुयूत इला अज़वाज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फलम्मा यसलून अन इबादत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कअन्नहुम तकाल्लुहा व अयना मिन नहनु औ कमा क़ाला अलैहि वसल्लम, भी हदीस है। वो तीन अशखास, तीन सहाबी रसूल अल्लाह के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी के घर आए और आपके अज़वाज मुतहरात से सवाल किया, जो लोग इबादत करते हैं और ज़्यादा करना चाहते हैं मोहब्बत में, अकीदत में, या किसी के नाम पर किसी को खुश करने, फ़लाँ के नाम पर कर देंगे बख्शिश हो जाएगी, फ़लाँ के नाम की कर देंगे हमारी मुराद पूरी कर दी जाएगी, फ़लाँ के नाम कर देंगे हमारी शफाअत कर देंगे। मेरे भाई, तीन सहाबी रसूल, उनका वाक़या लंबा है, मैं इख्तिसार के साथ जो मौजू से ताल्लुक़ उसको बयान करूँ कि तीन अशख़ास जब सवाल किए, बतलाया गया कि अल्लाह ने कभी इतनी नमाज़ पढ़ते हैं, इतना सोते हैं, ऐसा ऐसा करते हैं, इन तीन लोगों ने क्या कहा, अहद किया कि एक आदमी ने कहा, एक साहबी ने क्या कहा, अम्मा आना मेरा मेरा मामला, तीसरे में से एक शख्स ने कहा रहा मेरा मामला, तो अम्मा आना फ़ारा उसल्लील अबदा और कमा कला इस्लाम, मेरा तो मैं पूरी रात हमेशा ज़िंदगी भर नमाज ही पढ़ूंगा। क्या गलत इरादा था, क्या गलत नीयत थी, सवाब का काम नहीं था? दूसरे साहबी ने कहे क्या कहा, अम्मा आना हमारा असू मुद्दा और अबद, कहा मेरा मामला तो मैं पूरी ज़िंदगी रोज़ा ही रखूँगा, पूरी ज़िंदगी रोज़ा रखूँगा। रोज़ा रखना कोई गलत बात है? रोज़ा, नफिली रोज़े रखना, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस है, आपने फरमाया जो बंदा अल्लाह रब्बुल आलमीन की रज़ा के लिए, खुशनूदी के लिए एक दिन का रोज़ा रखता है, अल्लाह ताला उसके चेहरे को जहन्नम से 70 साल की मसाफत दूर कर देता है, अल्लाह की रज़ा के लिए, लेकिन इस महीने के लिए नहीं। किस महीने के अंदर फ़लाँ फजीलत है, फ़लाँ फजीलत, साहबी रसूल ने कहा मैं पूरी ज़िंदगी रोज़ा ही रखूँगा, तीसरे साहबी ने कहा रहा मेरा मामला, अम्मा आना तो अना आतज़िलुन्निसा, मैं औरतों से दूर ही रहूँ, मैं शादी ही नहीं करूँगा, क्यों, अगर शादी कर लूँगा तो इबादत नहीं कर पाऊँगा, इसलिए मैं अल्लाह की इबादत करने के लिए
मैं अलग थलग ही रहूंगा। क्या गलत नीयत थी, गलत इरादा था? नेक काम ही करना चाहते थे, नमाज ही पढ़ना था मेरे भाइयों। नमाज पढ़ना कोई गलत बात है? रोजा रखना कोई गलत बात है? अल्लाह की इबादत के लिए, भाई इंसान जब शादी ब्याह कर लेगा तो जाहिर सी बात है मामलात रहते हैं, बीवी बच्चे हैं, बहुत सारे कमाना है दमाना है। कभी इंसान ये हो गया हर वक्त इंसान नमाज नहीं पढ़ सकता, पूरी रात नमाज ही पढ़ूंगा। इन तीनों सहाबी का इरादा, उनका ख्याल आपको बतलाया गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में नहीं थे, बाहर से वापस आए, घर में जब पहुंचे तो आपको बतलाया गया फला सहाबी रसूल आए घर में और ऐसा ऐसा इरादा किए और पुख्ता इरादा करके गए। आप अलैहिस्सलाम ने उन तीनों लोगों को बुलाया। मेरे भाइयों, ये उसूल, ये जाबता, ये रूल्स याद रखो, जिस काम को नबी ने ना बतलाया हो, जिस अमल को नबी ने करके ना दिखलाया हो, या जिस काम पर करने के नबी ने हुक्म ना दिया हो, वो काम मेरे भाइयों बिदात है, वो खुराफात है। गर्चे नेकी के नाम पर, मोहब्बत के नाम पर, जज्बे के नाम पर, अकीदत के नाम पर किया जाता हो, मेरे भाइयों वो अमल काबिल कबूल अल्लाह के पास नहीं है। इतना नेक अमल, रोजा रखना, तहज्जुद पढ़ना, रातों रात कयाम करना, पूरी जिंदगी रोजा रखना, क्या गलत काम है मेरे भाई? अल्लाह के नबी ने बुलाया, कहा क्या तुम लोग अंतुमुल्लज़ीन कुल्तुम कदा व कदा, फरमाया कि तीनों लोगों ने ऐसा ऐसा कहा है, तो कहा हाँ अल्लाह के नबी मैंने ऐसा ऐसा कहा है। आपने फरमाया, कहा अमा वल्लाही, सुन लो मेरे सहाबा और वो लोगों जो दीन के अंदर नया नया काम करते हो, नई नई खुराफात करते हो, बिदात करते हो, नए नए अमाल करते हो और कोई फायदा, सुन लो अल्लाह के इस नबी के फरमान को, अमा वल्लाह, सुन लो लोगो, अल्लाह की कसम, इन्नी लाख्शाकुम बिल्लाह व अत्काकुम लह, सुन लो लोगो, मैं तुम सबसे ज्यादा अल्लाह रब्बुल आलमीन से डरने वाला हूँ, तुम सब लोगों से ज्यादा अल्लाह से डरने वाला हूँ और उससे खौफ खाने वाला हूँ, लेकिन मैं रात में सोता भी हूँ और अल्लाह की इबादत भी करता हूँ, रात में सोता भी हूँ और अल्लाह की इबादत भी करता हूँ। मैं नबी हूँ, नबी के लिए तहज्जुद की नमाज फ़र्ज होती है, नबी इबादत भी कर रहे हैं और सो भी रहे हैं और ये कह रहे हैं कि नहीं मैं उससे ज़्यादा करूँगा। नबी से ज़्यादा करने जाएंगे तो क्या असर होगा, क्या रिजल्ट आएगा? ज़ीरो। जिस अमल को नबी ने करके ना बतलाया हो, इंसान भूखा रहे, प्यासा रहे, मेहनत लगाए, 1000 नमाज पढ़ ले, 70 मरतबा दुआ पढ़ ले, कोई फायदा नहीं मेरे भाइयों, कोई उसका अज्र, कोई सवाब नहीं। फिर आपने दूसरे सहाबी से फरमाया, कहा देखो मैंने शादी भी की है, देखो मैं रोजे भी रखता हूँ और इफ्तार भी करता हूँ, मेरा मामला है, मैं नबी हूँ, मैं अल्लाह का नबी हूँ, तुम नबी नहीं हो। और आपने फरमाया, कहा फमन रगिबा, हदीस की आखिरी अल्फाज है, आपने फरमाया फमन रगिबा अन सुन्नती फलैस मिन्नी, और जिस आदमी ने, ये नबी की सुन्नत है, नबी जैसा करके बतलाएं, नबी जैसा जिस रास्ते पर चलें उसके पीछे पीछे करना मेरे भाइयों, उसके पीछे पीछे चलना है। फमन रगिबा अन सुन्नती फलैस मिन्नी, जो शख्स, जो मुसलमान, जो इबादत करने वाला इंसान मुझसे ज्यादा करना चाहता है, आगे बढ़ना चाहता है, मेरी सुन्नत को छोड़ करके, मेरे रास्ते, मेरे तरीके को छोड़ करके, मेरी इत्तिबा नहीं करता है, आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया वो आदमी का मुझसे कोई वास्ता, कोई ताल्लुक नहीं। नबी कह रहे हूं अमल करें आप, और नबी ये कहें कि आपका मुझसे कोई ताल्लुक नहीं, कोई सरोकार नहीं है, क्या फायदा मेरे भाइयों, क्या मिलेगा इतनी मेहनत करके मेरे भाइयों? इसलिए मेरे भाइयों, अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु का मुझे एक कौल याद आता है, वो कहा करते थे कि तुम जितना जानते हो दीन के बारे में उस पर अमल कर लो, ये बेहतर है, इससे बेहतर ये है कि इंसान दीन के बारे में ज़्यादा इज्तिहाद करे, कोशिश करे और नई नई खुराफात करके अपने अमाल को ज़ाय कर ले, इससे बेहतर है कि इंसान जितना जानता है उसी पर अमल कर ले, इंसान मेहनत करे, इंसान भूखा प्यासा रहे, इंसान रातों को जागे और उसका अजर कुछ ना मिले, तो उससे बेहतर है कि इंसान जितना जानता, यानी 5 वक्त की नमाज पढ़ ले, अल्लाह अल्लाह कर ले, हराम और हलाल से बचता रहे, सुन्नत और बिदात की पहचान कर ले, सूद हराम चीजों से बच ले, ये उसके लिए जन्नत में ले जाने के लिए काफी है। तो मेरे भाइयों, मैं जिक्र कर, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कहा कि फमन रगिबा अन सुन्नती फलैस मिन्नी, जो आदमी मेरी सुन्नत से एराज करेगा, आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया उस आदमी का मुझसे कोई ताल्लुक नहीं है। इसी तरीके से मेरे भाइयों, बहुत सारे लोग, हमारे भाई
हमारे अहबाब इस महीने में उमरा करते हैं, बिलखसूस रजब के महीने में, और गए भी हैं। एक साहब गए मक्के से, फ़ोन करें, शेख अगर मैं गुस्ल ना करूँ तैमम कर लूँ तो? उमरा करने आए हैं। अच्छा क्यों? नहीं नहीं, इस महीने में बहुत बहुत सवाब ज़्यादा है। किसने कहा सवाब ज़्यादा है मेरे भाई उस महीने में? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया है, हुक्म दिया है कि रजब के महीने में उमरा करो। आपको अल्लाह ने इस्तेताअत दी हो जितना चाहो करो, लेकिन किसी इबादत को ख़ास एक जगह के साथ खास कर, एक वक्त के साथ खास कर देना, एक दिन के साथ खास कर देना, मैं इसी वक्त इसी जगह और इसी महीने में करूँगा, यही चीज़ बिदात है, यही चीज़ मेरे भाइयों बिदात है। और इसी महीने में लोग कितने लोग गए उमरा करने? मैं आपको दलील पेश करूं, उरवा बिन जुबैर बयान करते हैं कि मैं और अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला दोनों हजरत आयशा के हुजरा के पास बैठे हुए थे, हजरत आयशा के हुजरे के पास बैठे हुए बात कर रहे थे, और आप दोनों बात कर रहे थे, हमने सवाल किया अब्दुल्लाह इब्ने उमर से कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस महीने में उमरा किया? अब्दुल्लाह इब्ने उमर ने कहा हाँ, और अब्दुल्लाह इब्ने उमर करते भी थे, उस टाइम तक कर रहे थे उमरा रजब के महीने में। हज़रत आयशा ये बात बराबर सुन रही थी अपने हुजरे के अंदर, और उरवा बिन जुबैर कहते हैं मैं गया और अल्लाह के माई आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से सवाल किया। मैंने कहा माई आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा ये बतलाएं, कहें कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रजब के महीने में उमरा किया है। आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रजब के महीने में कोई उमरा नहीं किया है, रजब के महीने में कोई उमरा अल्लाह के नबी ने नहीं किया है, और जब भी उमरा किया है हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने उमर आपके साथ थे, लेकिन अब्दुल्लाह इब्ने उमर ये बात भूल गए हैं, अल्लाह इन पर रहम फरमाए, ये बात भूल गए हैं। रजब के महीने में जो फजीलत लोग बतलाते हैं, इरादा किया कि जाऊँगा भी, खमीस का कुछ लोग इंतज़ार कर रहे हैं, जुमेरात का, खमीस का इंतज़ार कर रहे हैं, टिकट ले लिए हैं जाने के लिए, कुछ लोग बतला रहे हैं ले लिए हैं। तो मेरे भाइयों अगर इस नीयत के साथ जा रहे हैं तो मेरे भाइयों कोई फ़ायदा नहीं, ये बिदात है, आप एक नई बिदात को ईजाद कर रहे हैं, लिहाजा इससे तौबा करें, इससे बाज आएं, और कम से कम ये हो कि जो जा रहा है उसको बतलाएं आप मेरे भाई दूसरे महीने में उमरा कर लो फलाद, लेकिन ये नीयत ख़त्म कर दो अल्लाह के लिए जाओ, ये नीयत करके कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी उम्र को कबूल फरमाए। इसी तरीके से मेरे भाइयों रजब के महीने के अंदर रजब के कुंडे जमा किए जाते हैं, भरे जाते हैं, रजब की एक बिदात में से एक बिदात ये भी है कि रजब का कुंडा भरा जाता है, किसके नाम पर? जाफ़र सादिक के नाम पर, इमाम जाफ़र सादिक का नाम दे करके कुंडा भरा जाता है। कुंडा कैसे भरते हैं? कचरा जमा करके, कुंडा कुंडे रजब के कुंडे, कब कितने रजब को? 22 रजब को खास, क्या कहते हैं? वल्लाह मैं पहले यही समझता था शायद कचरा जमा करते हैं, लेकिन बाद में जब मैंने तहकीक किया तो पता चला कि 22 रजब के दिन ये लोग खास एक किस्म का हांडी या जो भी बर्तन है जमा लेकर के आएंगे, उस बर्तन के अंदर कभी पकाया ना गया हो, कभी कोई चीज़ पकाया ना गया हो, और उसके बाद जो लोग आ रहे हैं खाने के लिए उससे पहले उन लोगों ने एक हफ्ते से गोश्त ना खाया हो, और खा के भी ना आए हों, घर खा के भी घर ना आए, और जब घर आए खाना खा लें तो कहा गया है कि हाथ धुलेंगे वो पानी नीचे नहीं फेंकेंगे, वो बर्तन में रखा जाएगा और ज़मीन के नीचे दफन किया जाए, ख़ास जगह नहीं, ये ख़ास है। आप जानते हैं मेरे भाइयों 22 रजब का ये किस्सा या वाक़ झूठा मनगढ़ंत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूख के अंदर क्या है? असल इसकी हकीकत ये मेरे भाइयों कि 22 रजब को अमीर माविया रज़ी अल्लाह तआला की वफ़ात हुई। इब्तिदा में जब ये बिदात ईजाद की गई, शियों ने इसको ईजाद किया 22 रजब को, जब ये बिदात आहिस्ता आहिस्ता फैली, जब लोगों को इल्म हुआ, कोई भी चीज़ इंसान कोई काम कर रहा हो, एक बिल्डिंग के अंदर कर रहा हो, कमरे के अंदर कर रहा हो, आज नहीं तो कल, कल नहीं परसों, आज एक हफ्ते के बाद, एक महीने के बाद, एक साल के बाद ओपन हो जाएगी बात। बात जब ओपन हुई तो शियों ने कहा कि ये तो बहुत गलत बात है, अगर हम उनके नाम का करेंगे तो मुसलमान नहीं करेंगे। कहा कि हम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह के नाम पर हम ये काम कर रहे हैं, रजब का कुंडा कर रहे हैं, ये मिठाई तकसीम कर रहे हैं। मुसलमानों ने इसको कबूल कर लिया, मुसलमानों ने इसको कबूल कर लिया, और उसी बात से इमाम अमीर माविया रज़ी अल्लाह तआला की वफ़ात कब हुई आप जानते हैं? सन 60 हिजरी में, सन 60 हिजरी के अंदर इनकी वफ़ात हुई, और उसी टाइम से लेकर के, और इमाम जाफ़र का नाम दिए, इमाम जाफ़र का, जाफ़र सादिक का, इनकी विलादत
रजब में नहीं है। इनकी विलादत गालिबन शव्वाल के महीने में या रमज़ान के महीने में। इनका इनसे कोई ना पैदाइश है ना वफात है, कुछ भी नहीं है। असल जो लोग कर रहे हैं वो किसी और के नाम पर तासुब में, दुश्मनी में, अदावत में टारगेट हैं अमीर माविया रजी अल्लाह तआला। अब कुछ टैग लगा कर दे दिए, मुसलमान कर रहे हैं। मुसलमान को ये भी नहीं पता कि किसके नाम पर किया जा रहा है, किसके नाम पर किया जा रहा है, इसको ये भी नहीं पता है। अगर आप पूछो कि भाई किसके लिए किए कर रहे हो आप, नहीं पता है मुझे, ज़माने से चले आ रहा है, हमारे बाप दादा करते थे, हम कैसे इसको छोड़ दें। लोग छोड़ने तैयार नहीं, क्या कहते हैं, जो ही बात जो कुफारे मक्का कहते हैं, हमने अपने आबा अजदाद को इसी पे करते हुए पाया है, हम नहीं छोड़ सकते हैं। मेरे भाइयों, वो बात जिस बात पर नबी अलैहिस्सलाम ने हुक्म न दिया हो, जिस पर मुहर न लगाई हो, ऐसी हर बात मरदूद है, आपके मुंह पर मार दी जाएगी। आप जानते हैं एक मशहूर हदीस के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कहा लयरिदन अलैया अक्वामुन यौमल क़ियामा। आपने फरमाया बिदातियों के ताल्लुक से कहा मैं क़यामत के दिन हौज़े कौसर पर सबसे पहले आने वाला शख्स हूँगा। और उस आप जानते हैं हौज़े कौसर की खसूसियात, उसकी सिफात, जो एक मरतबा पी लेगा वो दोबारा वो प्यासा नहीं होगा। सुभान अल्लाह, इतनी बड़ी फजीलत, वो ऐसा पानी, ऐसा इतना मीठा, शहद से, उसकी सिफात बयान की, शहद से ज़्यादा मीठा, बर्फ से ज़्यादा ठंडा, दूध से ज़्यादा सफ़ेद, बहुत सारी खसूसियात जिक्र की गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुछ लोग मेरे पास आएंगे, कुछ लोग मेरे करीब आएंगे, और आरिफूम मैं आरिफूनी, मैं भी उनको पहचानूंगा और वो भी मुझे पहचानेंगे। यानी दुनिया के अंदर नमाज पढ़े होंगे, इबादत किए होंगे, सवाब के काम किए होंगे, बहुत सारी इबादत किए होंगे, मैं कहूँगा इनको मेरे करीब लाओ ताकि मैं इनको पिलाऊँ, हौज़े कौसर का जाम पिलाऊँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कहते हैं जब उनको करीब किया जाएगा, फरिश्ते कहेंगे आपसे किससे, इन्नक ला तदरी मा हदथु बादक, ऐ नबी आप नहीं जानते हैं कि इन्होंने आपके दीन के अंदर, आपकी शरीयत के अंदर, दुनिया में आपके चले आने के बाद इन्होंने दीन के अंदर क्या क्या बिदात खुराफात ईजाद कर दी थी। कितनी बड़ी बात मेरे भाइयों, इन्होंने दीन के अंदर बिदात खुराफात कर दी। दूसरी हदीस में और वजाहत के साथ है कि उनके हाथ पैर चमक रहे होंगे, इससे मालूम होगा कि नमाजी भी होंगे, वजू करने वाले होंगे। ऐसा लोग कहते क्या इतने नमाज पढ़ते हैं मौलवी साहब, वो जहन्नम में चले जाएंगे, क्या ऐसे वो करते, हम किसी को जहन्नम ही नहीं कह रहे हैं, किसी को जन्नत और जहन्नम का सर्टिफिकेट देना अल्लाह वाला, अल्लाह है। अल्लाह के नबी को यह भी नहीं पता है कि ये कौन है। कयामत के दिन जब आप देखेंगे, इससे क्या मालूम हो गया, इससे एक मसला ये मालूम होता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलिमुल गैब नहीं थे। जो लोग यह एतकाद रखते हैं या अकीदा रखते हैं कि नबी सब कुछ जानते हैं, नबी के सदक़े में दुनिया बनाई, नबी को गैब का इल्म नहीं है मेरे भाइयों। अल्लाह के नबी क्या कह रहे हैं, मैं उनके करीब करूँगा कि आए मैं उनको पिलाऊँ। हदीस के अल्फाज, इन्नक ला तदरी मा हदथु बादक, ऐ नबी आप नहीं जानते, फरिश्तों के अल्फाज, हदीस की ज़बान में कहा गया, ऐ नबी आप नहीं जानते हैं कि आपके बाद इन लोगों ने दुनिया में क्या क्या बिदअत अख्तियार की थी। अगर आप गैब जानते तो पहले से दूर नहीं करते मेरे भाइयों। लिहाजा मेरे भाइयों, हर वो अमल, हर वो काम सवाब समझकर जो किया जा रहा हो, दीन के नाम पर किया जा रहा हो, किसी के अकीदत में किया जा रहा हो, उसको करने से पहले, मेहनत करने से पहले आप किसी से पूछ लें, आप सवाल कर लें कि आप ये जो काम करने के लिए कहते हैं, क्या ये बात, क्या ये अमल, क्या ये रोज़ा, क्या कुरान में है कहीं, तो मुझे दिखला दें, अहदीस में कहीं हो तो दिखला दें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको किया है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको किया है, नहीं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं किया। जब वो प्रूफ ना दे पाए, जवाब ना दे पाए, तो मेरे भाइयों आप खामोश हो जाएं, आप अलग हो जाएं। इसलिए मेरे भाइयों, हर एक अमल के लिए हमारे इस्लाम के अंदर, शरीयत के अंदर प्रूफ चाहिए, बगैर प्रूफ के, बगैर दलील के कोई बात कबूल नहीं की जाती है। नबी अलैहिस्सलाम की एक और हदीस, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सही बुखारी शरीफ की हदीस के अंदर इरशाद फरमाया, कुल उम्मती यदखुलून अलजन्नत इल्ला मन अबा, क़ीला वमन अबा या रसूल अल्लाह। आपने फरमाया मेरी उम्मत का हर एक बंदा जन्नत में जाएगा सिवाय उस आदमी के जिसने मेरा इनकार किया। बहुत सारे लोग इतना हदीस बयान कर देते, कहते हैं देखो मौल साहब यहाँ हदीस में कहा गया हर एक आदमी जन्नत में जाएगा, आगे का जुमला नहीं पढ़ते, कहते हैं कि नबी ने कह दिया हर एक आदमी जन्नत में जाएगा,
चाहे नमाज पढ़ें ना पढ़ें, रोज़ा रखें ना रखें, जन्नत में जाएंगे सब कलमा पढ़ लें जन्नत में जाएंगे? नहीं, आपने फरमाया कौन आदमी जन्नत में जाया, का قال من اطاعني دخل الجنه, आपने फरमाया कि जिस आदमी ने मेरी इताअत की, मेरी पैरवी की, मेरे रास्ते पर चला, हर काम करने वाले के करने से पहले उसने देखा कि मेरा तरीका, मेरी सुन्नत है कि नहीं, ऐसे शख्स के बारे में फरमाया। ومن عصاني فقد ابى, आपने फरमाया कि वो आदमी जिसने मेरा इनकार किया। साहबा ने कहा अल्लाह के नबी आपका कौन इनकार करेगा, तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वो शख्स जिसके सामने मेरी बात पेश की जाए, हदीस बताई जाए, सुनाई जाए, और उसके बाद वो मेरे तरीक़े को, मेरे रास्ते को छोड़ दे, कहे नहीं मेरे फलां इमाम ने, फलां तरीक़े पर चलने वाले ने ऐसा कहा है, मैं ऐसा ही करूँगा, मैं ऐसे ही अमल करूँगा, और वो नहीं छोड़ेगा, तो गोया कि उसने मेरा इनकार किया। उसने गोया कि जब नबी की बात आ जाए, भाई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस महीने के अंदर ये अमल बतलाई है, तो उसके बावजूद भी आप ये कहें कि नहीं मैं ऐसा ही करूँगा, तो इसका मतलब ये हुआ कि आप नबी की सुन्नत, नबी के रास्ते और नबी की इताअत करने से आप इनकार कर रहे हैं। बहुत अहम चीज़ है, बहुत अहम बात है मेरे भाइयों। आप ये नहीं कि नहीं फलां चीज़ पर मैं चल रहा हूँ, इतने दिनों से करते आ रहा हूँ, तो मैं कैसे छोड़ दूँ, नहीं, आपको नबी की बात, नबी की सुन्नत आ गई, तो उसकी सुन्नत आने के बाद में आपको वो चीज़ तर्क करनी होगी। इसी तरीके से अल्लामा इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने एक बड़े पते की बात लिखी है। इमाम क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, कुल्लु तरीक़िन लम यसह दलील कुरान व सुन्नत फ़हिय मिन तुरुक़िल जहीम व शैतानिर रजीम। फरमाया कि हर वो तरीक़ा, हर वो रास्ता, हर वो अमल जिस अमल के करने पर कुरान और अहादीस से कोई दलील मौजूद ना हो, जिस अमल के करने के लिए कुरान और हदीस में कोई दलील मौजूद ना हो, इब्राहिम ने क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, कहते हैं कि वो रास्ता जो है, वो तरीका जो है, वो किसका रास्ता है, वो शैतान का रास्ता है, वो जहन्नम का रास्ता है मेरे भाइयों, वो जहन्नम का रास्ता है। लिहाजा हर अमल के लिए, हर काम के लिए हमें सुन्नत इख्तियार करना ज़रूरी है। इसी तरीके से मेरे भाइयों, आप जानते हैं कि आपको जब बहुत ज़्यादा इख्तलाफ दिखे कि नहीं इतने दिनों से मैं करते आ रहा हूँ, लोग करते चले आ रहे हैं, तो नबी अलैहिस्सलाम का फरमान याद रखें। आप ऐसे वक्त में नबी ने फरमाया है, कहा कि एक ऐसा वक्त आएगा, एक ऐसा दौर आएगा कि जब लोगों के दरमियान बहुत ज़्यादा इख्तलाफ होगा, इंतशार होगा, लोग परेशान होंगे, इस पर मैं अमल करूँ, किस तरीके पे जाऊँ, इनके साथ जाऊँ, इस तरफ तो थोड़े लोग लग रहे हैं, इससे ज़्यादा लोग लग रहे हैं। किसी की तादाद देख करके आप धोखा ना खाएं, किसी की तादाद देख करके आप धोखा ना खाएं, ये करने वाले बहुत ज़्यादा लोग हैं, उनकी तादाद बहुत ज़्यादा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसे वक्त में जब इख्तलाफ हो, आप देख रहे हों कि मेरा रास्ता नहीं मिल रहा है, तो आपने फरमाया अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाइर राशिदीन अल महदीन। ऐसे वक्त में अल्लाह के नबी ने फरमाया मेरी सुन्नत को लाजिम पकड़ना। नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत है कि इसमें रोज़ा रखा जाए, हज़ारी नमाज पढ़ी जाए, फलां काम किया जाए, जानवर का नजराना पेश किया जाए। आपने फरमाया मेरी सुन्नत को लाजिम पकड़ना। जब भी कोई आपको कहे, जब भी कोई घर वाला कहे या कोई आपका वालदैन कहें, तो आप फौरन से पूछें, आप ये बतला दें कि ये काम करने के लिए कह रहे हैं नबी अलैहिस्सलाम ने किया। अलैकुम बिसुन्नती वसुन्नत खुलफाए राशिदीन महदीन। मेरे भाई यही तरीक़ा है, यही सलफ़ सालिहीन का मनहज है, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो रास्ता है जिस रास्ते पर चलने के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा फरमाया है। अल्लाह ने इशारा किया इस रास्ते के लिए, का यही सीधा रास्ता है, इसी रास्ते की इत्तबा करो। वसुन्नत खुलफाए राशिदीन महदीन तमस्सकू बिहा, कहा कि मजबूती से इसको अपने दांतों से पकड़ लो। कौन से दांत से? आखिरी वाले दांत से, कहा गया पकड़ने के लिए। तमस्सकू बिहा वअद्दू अलैहा बिन्नमाज़, पीछे वाले दांत से मजबूती से दबा लो, ताकि तुम्हें कोई गुमराह करने वाला, तुम्हें कोई बहकाने वाला, तुम्हें कोई बुलाने वाला, तुम्हें कोई इधर से उधर ले जाने वाला, या ज्यादा तादाद वाले लोग तुम्हें गुमराह न कर पाए। Oh.
اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري ويسر